आइए 3D की मदद से समझते हैं कि रेबीज कैसे इंसानों में फैलता है। रेबीज इन्फेक्टेड डॉग के काटने पर उसके सलाइवा में मौजूद ये वायरस इन नुकीले दांतों की वजह से हमारी स्किन में होने वाले इन होल्स के द्वारा ब्लड में चला जाता है, जिसके बाद ये वायरस स्किन में रिप्रोडक्शन करके आपकी इन मसल्स के अंदर अपनी तादाद को बढ़ाता है। फिर ये वायरस आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को इन्फेक्ट करके सीधे आपकी इस स्पाइनल कॉर्ड में पहुंच जाता है। ऐसे में 2 से 10 दिनों के अंदर रेबीज के पेशेंट में फैटीग, हेडेक और फीवर जैसे सिम्टम्स नजर आने लगते हैं और फिर न्यूरोलॉजिकल डैमेज के चलते पेशेंट पानी से डरने लगता है और लगातार इन ब्रेन सेल्स के डैमेज होने के कारण रेबीज का पेशेंट मारा जाता है।